आप सभी को कभी न कभी हिचकी या हिकअप ज़रूर आई होगी और आपने अपने घर के बड़ों को कहते हुए सुना होगा कि ज़रूर ही तुम्हें कोई याद कर रहा होगा, इसीलिए तुम्हें हिचकियाँ आ रही हैं। लेकिन एक्चुअली हिकअप्स या हिचकी क्यों आती है? क्या सही में हमें कोई याद कर रहा है और इसलिए हमें हिचकी आ रही है, या फिर हिकअप या हिचकी हमारी बॉडी में कोई एक इम्पॉर्टेंट फंक्शन या रोल प्ले करती है? चार्ल्स ऑसबॉर्न को 1922 में हिकअप्स आने शुरू हुए और वह लगभग 68 ईयर्स तक नहीं बंद हुए। उनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। और 2007 में फ्लोरिडा की एक टीनेजर जिसका की नाम जेनिफर था, उसे एक मिनट में लगभग 50 हिकअप्स आते रहे, कुछ 4 हफ्तों तक। तो चलिए आज के वीडियो में हम यह समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर हिकअप्स आते क्यों हैं। क्या यह हमारी बॉडी में कोई फंक्शन या रोल प्ले करते हैं, या फिर यह हमारे एवोल्यूशन का एक सबूत है। हमारी बॉडी में ऐसे कई सारे ऑर्गन्स और फंक्शंस हैं जिन्हें आज हम यूज नहीं करते, लेकिन ये हमारे एवोल्यूशन के दौरान डेवलप हुए थे और आज भी मौजूद हैं। ऐसे ऑर्गन्स और फंक्शंस को हम वेस्टिजियल ऑर्गन्स एंड फंक्शंस कहते हैं। तो क्या हिकअप्स या हिचकियां ऐसा ही एक वेस्टिजियल फंक्शन है? तो चलिए सबसे पहले यह समझते हैं कि आखिर हिकअप्स के दौरान हमारी बॉडी में होता क्या है। हिकअप्स के दौरान हमारी बॉडी का डायफ्राम इनवॉलंटरीली मूव करता है। डायफ्राम के मूव करने की वजह से हमारी बॉडी के अंदर एयर एंटर करने लगती है, लेकिन तुरंत ही हमारा ग्लॉटिस श्रिंक हो जाता है। ग्लॉटिस हमारा वोकल कॉर्ड होता है, जहां से हम सांस अंदर लेते हैं या आवाज निकालते हैं। ग्लॉटिस के क्लोज होने की वजह से हवा अंदर नहीं जा पाती। तो अब यह सोचने वाली बात है कि अगर डायफ्राम स्ट्रेच होकर हवा अंदर लेना चाहता है और ग्लॉटिस इसे रोक दे रहा है, तो फिर आखिर हिकअप हमारी बॉडी में क्या पर्पस सर्व करता है? वेल, साइंटिस्ट के पास आज तक कोई कॉन्क्रीट आंसर नहीं है इस क्वेश्चन का। हिकअप्स को लेकर 2 इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं। पहली थ्योरी यह कहती है कि हिकअप्स हमारे एवोल्यूशन के प्रोसेस का एक एविडेंस है। इस थ्योरी के अकॉर्डिंग हिकअप्स हमारे एम्फीबियन प्रेडेसेसर्स में इवॉल्व हुए थे। सबसे पहले लाइफ ओशंस और सीज में इवॉल्व हुई थी। यह प्राइमरी लाइफ गिल्स के थ्रू ब्रीथ करती थी, और जब यही लाइफ धीरे धीरे लैंड पर रहने के लिए ट्रांजिशन करने लगी, तब हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम्स गिल्स से लंग्स की तरफ मूव होने लगे। यही प्रोसेस आज आप टैडपोल्स में देख सकते हैं। जब टैडपोल्स पैदा होते हैं तो वो गिल्स से सांस लेते हैं, और जैसे जैसे वो फ्रॉग्स में इवॉल्व होते हैं, वैसे वैसे उनके रेस्पिरेटरी सिस्टम्स लंग्स में इवॉल्व हो जाते हैं। साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग वाटर से लैंड के ट्रांजिशन का हिकअप एक एविडेंस है। हिकअप के दौरान एब्डोमेन के स्ट्रेच होने की वजह से पानी गिल्स में अंदर जा सकता था, और तुरंत ही ग्लॉटिस के क्लोज होने की वजह से पानी लंग्स में नहीं जाता, और यह हमारे एम्फीबियन रिलेटिव्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट था। सेकेंड थियरी के अकॉर्डिंग हिकअप्स हमें एक एवोल्यूशनरी एडवांटेज प्रोवाइड करते हैं। आप देखेंगे कि प्योर हिकअप्स सिर्फ मैमल्स में ही देखे जाते हैं। अगर आप बर्ड्स, लिजर्ड्स, इंसेक्ट्स एक्सेट्रा को लें तो इनमें हिकअप्स नहीं पाए जाते हैं। और इंसानों में हिकअप्स बच्चों के पैदा होने से पहले ही शुरू हो जाते हैं, और हिकअप्स छोटे बच्चों में ज्यादा कॉमन है एडल्ट्स के बजाय। ऐसा इसलिए है क्योंकि हम मैमल्स अपने बच्चों को नर्स करते हैं। मैमल्स ने एंशिएंट हिकअप प्रोसेस को अडॉप्ट कर लिया और उसे अपने काम में यूज करने लगे। हिकअप्स स्टमक से एयर को बाहर निकालने में हेल्प करते हैं। डायफ्राम के सडन कॉन्ट्रैक्शन की वजह से एयर ऊपर की तरफ उठती है और हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम से बाहर निकल सकती है, और उसी समय ग्लॉटिस के बंद होने की वजह से खाना या पीना हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम के अंदर नहीं जा सकता है। और कभी कभी ऐसा होता है कि हिकअप्स लगातार आते रहते हैं, और इसके लिए हमने काफी सारी होम रेमेडीज को ट्राई किया है, जैसे कि 1 चम्मच शुगर खा लेना, किसी एक बैग में धीरे धीरे ब्रीथ आउट करना, या अपनी सांस रोकना। लेकिन साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग इनमें से कोई भी मेथड दूसरे मेथड से ज्यादा इफेक्टिव नहीं है। तो अब अगली बार जब भी आपको हिकअप आए, आप इस बात को जरूर याद रखिएगा कि हिकअप हमारे एवोल्यूशन का एक एविडेंस है। So that's it for today's video. Thanks for watching and stay curious.